Welcome to Net Forum. Today we will going to discuss the concept of merge sort in parallel algorithm. How we implement merge sort in parallel algorithm is today's topic. Merge sort. Merge sort is basically composed of dividing a big array into small parts till we reach to the leaf node where we have exactly two elements, and then we sort them and again merge them, and the process continues till we get a completely sorted array. But how we implement this particular thing in parallel algorithms is the point of interest, which we will going to see in this particular lecture, right? So let us start. Suppose I have an array which is composed of one, three, seven, four, eight, ten, twelve, right? Firstly, what we do is that we divide the array from the middle part. Please remember the concept, because when we will design the algorithm, then we will going to keep this particular point in our mind. So the first point is that we divide the array from the middle point, and then the remaining portion is this one, right? Again, so what we have here is 1, 3, 7 and 4. Again, we attack on the middle part, because the algorithm says divide and conquer. So we have 1 and 3 here, 7 and 4 here. Again, when we divide it, let us take one more element here, suppose say 16, and we attack on the middle part, and we have 8, 10 and 12, 16, right? So this part is there, this part is there. Now what we do, we implement sorting here and we implement sorting here. So this need not to be sorted, it comes as it is, 1, 3, and here it comes as 4, 7, and this also will come as 8, 10, and this will come as 12, 16. So it will come here 8, 10 and 12, 16. Now this will going to be merged. When it will going to be merged, so how the merging will going to be take place, that is a point of interest, because sorting can be done very easily, because at the leaf node we will just have two elements, so it will take order of one time in sorting the elements. That is not the point of interest. The point of interest is how the merging take place, and we will going to write the algorithm for merging especially, right? Now look at this, 1 and 3. So the first element is going to be compared with this element, and we are going to have the first element of the compared array, which will be 1. Okay, when this will be compared with this one, we will get 1. After then, this pointer is going to be shifted to 3, and 3 will be merged with 4. But we are going to have 3. After then, as this particular list gets over, then these elements will come in the list again. Now, here also, 8 is compared with 12, 8 will come, 10 is compared with 12, 10 is come, and then 16, 12 and 16. So finally, we have a pair of this array and then pair of this array with us. After this, again the comparison starts. 1 is compared with 8, 1 will come, 3 compared with 8, 3 will come, 4 compared with 8, 4 will come, 7 will come. As this list is over, the remaining list which is already sorted comes here easily. So in this way, you have found that merge sort works. Firstly, we divide the array into small parts till we have only two elements. Then we sort them, and then we backtrack that particular thing, and we get the final array. Now, what is the time which will be taken in doing all these particular process? That is a very good and important point of interest. So, firstly, we are going to design the algorithm, and then we will going to look for the time complexity of this particular algorithm and how we will implement the same algorithm in terms of parallelism, right? Where we have more than one processor in doing a particular task. That is what called the parallel algorithm. So, my dear friends, what we do is that we are just going to write the algorithm.
writing algorithm is a very, very easy task if we write it by ourselves, if we write it by understanding the concept. Otherwise, it is a very, very clumsy task. But when we write it from the scratch, and when we build firstly when we build the concept, and then when we write the algorithm, the things become very, very easy. Now let's write the algorithm. So suppose I have an array and it consists of 1, 2, n elements, right? And further, we believe that this array is sorted, this particular array is sorted, and this particular array is sorted, right? As we mentioned earlier also, for example, take this 3, 4, 5 and 1, 2, 8, right? So this particular array is sorted and this particular array is sorted, right? So how we are going to write the algorithm from the very basic concept? For this, we assume the firstly we are going to take the lower bound. So we will write in this way. We will use merge. We take x, l, u and mid. X, or you can take x, or you can take a. What is a? A is nothing but it is the name of the array, right? Now what is l? L is the lower bound. What is u? U is the upper bound. And what is mid? Mid is the middle element. And let's say you have taken middle element as 5. We have assumed here the middle element is 5. As the number of elements are even, so the middle element can be n by 2 or n by 2 plus 1, any element. But at this particular moment of time, we have taken middle element is equal to 5, right? So very easy now. We take I as a loop and we put L here. I equal to L means that I will take control of the lower bound. And J is equal to middle element. J is equal to middle element, right? So how we are going to write? We write that while I is less than equal to middle element, means that I is here is 1, it is 2, its index number is 3, right? So what is it saying? It is 4, it is 5, it is 6. It is saying that while I is less than mid, and it is true also, till the lower bound, which is keep on progressing as we keep on comparing the element, is less than or equal to mid. तब तो सही है, ठीक है ना? उसके बाद and j, what does j contain? And well, j contains the middle element, and j is also less than u, which is the upper bound, right? तब तक क्या करेंगे? तब तक हम comparison करेंगे. क्या comparison करेंगे? कि अगर x of i x of j से कम है तो हम जो है वो i को increment करेंगे. Otherwise, एक मिनट, यहाँ पे एक काम कर लेता हूँ मैं. J is equal to middle plus 1 कर देता हूँ, ठीक है. So middle element is 6 here, right? Middle element is 1. At this point of time, middle element is pointing here. J is pointing here and I is pointing here, right? J is pointing here and I is pointing here. So क्या कह रहा है कि while I is less than equal to mid and J is less than
इक्वल टू इज लेस देन यू, मतलब जे का पॉइंटर है 4 है और 4 जो है वो 6 से कम है, तो क्या करे, कंपैरिजन करेगा। कंपैरिजन मतलब करेगा कि ये जो 3 है इसका कंपैरिजन 1 से होगा। तो इफ इफ ए ऑफ आई, ए ऑफ आई मतलब कि ए ऑफ आई इज लेस देन ए ऑफ जे। अब ए ऑफ जे क्या है, 1। अब ऐसा तो नहीं है, अब अगर ऐसा होता तो हम एक और एरे ले रहे थे, ठीक है, जिसका मैंने रखा था नाम के, और जिसको मैंने 0 से इनिशियलाइज 1 से इनिशियलाइज किया था, क्योंकि एलिमेंट यहाँ 1 से शुरू हो रहे हैं। कोई बात नहीं, सी के इक्वल टू ए ऑफ आई आ जाता, और क्या करते हैं हम आई अगर आई प्लस प्लस कर देते और के प्लस प्लस कर देते। सिंपल सी बात है कि अगर 3 छोटा होता तो 3 आगे बढ़ जाता, नया पॉइंटर आई आता यहाँ पे, और फिर हम इसको उसी जे से कंपेयर करते। लेकिन अब यहाँ पे तो ऐसा है नहीं, तो हम जाएंगे किस में, एल्स पोर्शन में जाएंगे, और एल्स पोर्शन में क्या करेंगे कि अब क्या है कि सी के अंदर क्या जाएगा, ए ऑफ जे जाएगा, और जे एक इंक्रीमेंट होगा और के भी एक इंक्रीमेंट होगा, ठीक है। अब ये तो चलता रहेगा, लेकिन अब क्या होगा कि जब आई बढ़ते बढ़ते मिडिल एलिमेंट को पार कर जाएगा, मतलब आई जो है वो मिडिल एलिमेंट तक पहुंच जाएगा, तो उसके बाद क्या होगा, उसके बाद जो एरे है आपकी जब वो खाली हो जाएगी, मतलब कि इफ आई इज ग्रेटर देन और इक्वल टू मिडिल एलिमेंट, मतलब आई जो है अब यहां पे आ गई, मतलब मान लीजिए सारे एलिमेंट छोटे थे इस वाली एरे से, अब ये सारे एलिमेंट जो है वो एक्सिस हो गए और आई का पॉइंटर यहाँ पे आ गया, पहले आई का पॉइंटर यहाँ पे आएगा यहाँ पे ऐसे करके, अब आई का पॉइंटर मान लो यहाँ पे आ गया, सारे एलिमेंट छोटे थे, तो उस केस में इफ आई इज ग्रेटर देन और इक्वल टू मिडिल एलिमेंट, आई की वैल्यू 4 हो जाएगी, तो उस केस में क्या करेंगे, फॉर अब लोअर बाउंड जे हो जाएगा, जे टू यू C of K is equal to A of L and K plus plus, और L भी क्या हो जाएगा, प्लस प्लस, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं होगा, ये वाले सारे खत्म हो गए, तो उस केस में else C K is equal to अच्छा उसके तो दोबारा लिखना पड़ेगा, तो उसके लिए दोस्तों अब मैं इसको जरा मिटा दे रहा हूँ आप लोगों के लिए, अगर ये वाली कंडीशन फॉल्स होगी तो इसके लिए एल्स क्या होगा, एल्स फॉर एल इक्वल टू आई टू मिडिल माइनस 1 और सी के इक्वल टू ए L ही है, तो ये वाला लूप चल जाएगा, और L प्लस प्लस और K प्लस प्लस, तब ये चलेगा, ठीक है। तो इस हिसाब से जो है वो सारा कंपैरिजन होगा। आइए जरा इसको चला के भी देख लेते हैं एक बार कि ये कैसे चलेगा। इसको समझाने के लिए ये मैंने पूरी एल्गोरिथम लिख दी है, अब मैं इसको रब कर दे रहा हूँ ताकि मैं आपको इसकी वर्किंग जो है वो समझा सकूँ। सबसे पहले इन दोनों का कंपैरिजन होगा 3 और 1 का, तो अब सी के जो एरे है उसमें क्या आएगा, 1 आएगा, आई में एक इंक्रीमेंट होगा, अब 4 हो गया, 4 नाउ कंपेयर्ड विद 2, तो 2 आएगा, अच्छा आई एम सॉरी 3 में इंक्रीमेंट नहीं होगा, 1 में इंक्रीमेंट होगा, जे में इंक्रीमेंट होगा, अब जे कहां पे आ गया, यहां पे आ गया, राइट। अब क्या है, 2, अब 2 आ जाएगा, अब 2 आ गया तो फिर से जे में इंक्रीमेंट होगा, जे यहाँ पे आ जाएगा, नाउ 3 विल कंपेयर्ड विद 8, तो 3 ही आएगा, 4 विल आफ्टर देन आई में इंक्रीमेंट होगा, यहाँ आ जाएगा, 4 विल कंपेयर्ड विद 8, 4 ही आएगा, फिर इंक्रीमेंट होगा 5, 5 विल बी कंपेयर्ड विद 8, तो 5 आएगा, फाइनली कोई एलिमेंट बचेगा नहीं इसलिए 8 आ जाएगा। तो इस तरीके से जो है वो कंपेरिजन हर बार होता चला जाएगा, राइट।
अब आइए देखते हैं इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होगी। दोस्तों टोटल टाइम इज टी एन विच इज इक्वल टू टी एन मीन्स दैट अ बिग प्रॉब्लम इज देयर ऑफ साइज एन। हाउ वी विल गोइंग टू सॉल्व द टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ द मर सॉर्ट इन पैरेलल एल्गोरिथम्स। इट इज टू टी एन बाय टू प्लस सी एन। आप कहेंगे कि भाई ये सी एन क्यों आया, जब सॉर्टिंग कर रहे थे तो टू तो जो था वो टी एन बाई टू प्लस वन आ रहा था, क्योंकि हर बार हम एरे हाफ करते चले जा रहे थे। जब हम समेशन कर रहे थे तो टू टी एन बाई टू प्लस वन आ रहा था, तो हम जो सब प्रॉब्लम का जो अगला पार्ट था उसको भी साथ साथ लेके चल रहे थे। तो इस बार सी एन क्यों आया? देखिए इसलिए आया सी एन क्योंकि हर बार हम किसी भी स्टेप पे जाएं, हर बार हम पूरी एरे ही लपेट रहे हैं, पूरी एरे ही जो है वो कंसिडरेशन में ले रहे हैं। जैसे कि हम यहाँ से शुरू हुए, हमने इसे डिवाइड किया, यहाँ पे लेकर के आए, यहाँ पे आए, फिर यहाँ पे, हर बार जो है वो भाई चल तो पूरी एरे रही है, हर बार जो है पूरी एरे ही यूज़ में आ रही है। तो जितने एरे में एलिमेंट है वो हर बार यूज़ में आ रहे हैं, कभी ऐसा नहीं है कि एक एक की ऑपरेशन हो रहा है, हर बार एन एलिमेंट्स पे की ऑफ ऑपरेशंस हो रहे हैं, राइट। तो डेटा मूवमेंट कितना हो रहा है? हर बार एन एलिमेंट्स का हो रहा है। ये क्या होता है? डेटा मूवमेंट। हर बार डेटा मूवमेंट पूरे एन एलिमेंट्स का हो रहा है, इसलिए हर बार हम एन लेंगे। बाइनरी सॉर्ट में एक की ऑपरेशन हो रहा था, सम में भी हर बार एक की ऑपरेशन हो रहा था, यहाँ पे सारे एलिमेंट्स का मूवमेंट हो रहा है, इसलिए यहाँ पे हम एन लेंगे। अब इसको हम आगे बढ़ाएंगे। ऐसे ही हम बढ़ाते चले जाएंगे। के टाइम जाएंगे तो हमारे पास बचेगा, अब ये अंदर सॉल्व करेंगे तो ये अच्छे, इससे पहले के स्टेप और लिख लेते हैं समझाने के लिए आप लोगों को। टू टी टी एन टू स्क्वायर प्लस सी एन प्लस सी एन, ठीक है। तो आप देख रहे हैं सी एन लगातार आता रहेगा, तो आफ्टर आफ्टर के स्टेप्स ये सेकंड स्टेप था, ठीक है। तो अब सेकंड स्टेप था तो ये आएगा यहाँ पे, सॉरी फर्स्ट स्टेप था, सही है। ये जो है ये दिस वाज द इक्वेशन, दिस इज द फर्स्ट स्टेप, आफ्टर देन देयर विल बी द सेकंड स्टेप एंड सो ऑन। सो वी विल गेट टू के टी एन अपॉन टू के प्लस सी एन प्लस सो ऑन टू सी एन, राइट। हाउ मेनी टाइम्स? के टाइम्स आएगा जब के स्टेप्स होंगे तो। और ये पोर्शन एन इक्वल टू टू के हम मान के चलते हैं हमेशा, तो ये हो जाएगा टू के इन टू टी वन, और टी वन जो है वो जीरो होता है क्योंकि एक ही एलिमेंट होगा तो कोई मर्जिंग नहीं होगी। तो दिस एक्सप्रेशन विल बी, ये एक्सपेंस जीरो हो जाएगा, तो यानी क्या बचेगा हमारे पास? सी एन प्लस सी एन प्लस सो ऑन टू सी एन, कितने टाइम्स? के टाइम्स, राइट। तो अब हमारे पास फाइनली यहाँ से यहाँ पे लिख देते हैं, आएगा सी एन के, राइट। तो सी एन के आएगा, तो सी कॉन्स्टेंट से इग्नोर कर देंगे, आएगा एन के। अब एन तो एन ही है, और के लिए क्या करेंगे हमें बताया, एन इक्वल टू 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 दी पावर के, लॉग ले लेंगे तो लॉग एन इक्वल्स टू के, तो के की जगह आ जाएगा लॉग एन, तो इट इज़ एन लॉग एन, ठीक है। तो एन लॉग एन जो है वो टोटल टाइम आएगा एक मर्ज सॉर्ट को इम्प्लीमेंट करने के लिए। अब ये तो सिक्वेंशियल हो गया, अब पैरेलल में क्या करेंगे दोस्तों? देखिए पैरेलल में कुछ नहीं करना है, पैरेलल जब हम इम्प्लीमेंट करेंगे तो इसमें फॉर पी प्रोसेसर्स, फॉर पी प्रोसेसर्स वी हैव, क्या होगा यहां ले देता हूं मैं, फॉर सीक्वेंशियल वी हैव टी एन इक्वल्स टू एन लॉग एन
we have order of n log n time for p processors, we have kya hoga, order of n upon p log n upon p times, right? n upon p log n upon p time. क्यों? क्योंकि जितने भी प्रोसेसर्स होंगे वो आपस में पैरेलली एक्ट करेंगे, इसकी वजह से टाइम जो है वो फ्रैक्शन ऑफ 1 अपॉन p से रिड्यूस हो जाएगा. सो फाइनली दोस्तों आपने देखा कि मर्ज सॉर्ट जो है वो कैसे इंप्लीमेंट करी मैंने, और मेन कॉन्सेप्ट क्या था. मेन कॉन्सेप्ट ये था कि जितने नंबर ऑफ प्रोसेसर्स होंगे वो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी से डिवाइड कर दिया, टाइम कॉम्प्लेक्सिटी उससे डिवाइड कर दी जाती है, क्योंकि जो प्रोसेसर्स पैरेलली ऐड करते हैं वो सारा कंप्यूटेशन जो है वो ऑर्डर ऑफ वन टाइम में इंप्लीमेंट करते हैं, तो वो तो हम गिरेंगे नहीं. तो यानी कि प्रोसेसर्स यूज करने से जो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो किससे रिड्यूस होती है, अपॉन पी, मतलब जितने प्रोसेसर हम यूज कर रहे हैं उसके अपॉन पी से 1/p टाइम्स जो कॉम्प्लेक्सिटी अपने आप ही रिड्यूस हो जाती है. तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ताकि पहले एल्गोरिथम्स में हम और वीडियोस आपके लिए डालते रहें. थैंक यू.